तो गाइस मैंने यहाँ पे फ्लिपकार्ट से एक ऑर्डर किया था पार्सल, देख सकते हैं आप लोग। तो ये आपको मोबाइल का है, वीवो Y5 1L का चार्जर पिन है गाइस, देख सकते हैं आप लोग। इसको अभी अनबॉक्सिंग करते हैं, आप लोग को दिखाऊंगा ज़रूर। खोलो पहले, चेक करो। वीवो का चार्जर पिन, इसको खोलो। तो गाइस अनबॉक्सिंग हो रहा है, अंदर देख रहे हैं आप लोग। ये रहा गाइस, देख सकते हो आप लोग चार्जर पिन वीवो का, ये रहा। तो आप लोग को ये चीज़ दिखाना था। तो कैसा लगा आप लोग को वीडियो? तो लाइक करना, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करना गाइस। आप लोग को छोटा सा वीडियो दिखाना था। ओके गाइस, बाय बाय, टेक केयर।